झिलमिल सितारे सारे करते आपको वंदन है, झिलमिल सितारे सारे करते आपको वंदन है, ज्ञान की अलग जगाने वाले को मेरा सत सत अभिनंदन है, ज्ञान की अलग जगाने वाले को मेरा सत सत अभिनंदन है। एक खूबसूरत सी शाम की खूबसूरत शुरुआत करते हैं, एक खूबसूरत सी शाम की खूबसूरत शुरुआत करते हैं। यहाँ उपस्थित सभी को हम प्रणाम करते हैं, यहाँ उपस्थित सभी को हम प्रणाम करते हैं। आज के एनुअल डे प्रोग्राम का सुंदर सा आगाज करते हैं और इन यादों को हम अपने दिल के आईने में हमेशा के लिए कैद करते हैं। गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन प्रेजेंट ओवर हियर, द गैलेक्सी ऑफ इंटेलेक्चुअल्स, रिस्पेक्टेड डिग्निटरीज, एस्टीम्ड गेस्ट एंड डियर फ्रेंड्स, वी आर एब्सोल्युटली डिलाइटेड एंड ऑनर्ड टू बी योर मास्टर्स ऑफ सेरेमनी फॉर टुडेज प्रोग्राम। दिस इज द गोल्डन टाइम and the perfect opportunity to reflect on the past and anticipate the present. It is a reminder of the wonderful memories we have shared together at the doorstep of Charotar Education Society, Anand. It was happened to be established in 1916, over the 10 decades ago. In order to provide educational facilities at the district level to the children of urban and rural areas, it is the institute offering a wide range of courses in applied science, commerce, humanities, teacher education and physical education, apart from school education from KG to PG. Today again, the institute has brought Chatkaro, the Desi cuisine consists of a variety of regional and traditional cuisine, along with delicious taste of varieties of native food even, with the access of the varieties of regional dances are the core of our event. Let us together to enjoy and celebrate our grand event along with annual day and cherish the moments we have created together. Now, I would like to call Mr. Gaurav Joshi sir to welcome our today's guest. Good evening, one and all present over here. I would like to welcome you all on the behalf of the Charotar Education Society to celebrate the different cultures of Bharat. I wish you will really enjoy all the performance made by our students and each and every member of the Charotar Education Society. Once again, I welcome you all over here. Thank you. थैंक यू गौरव सर. शब्द एक शोधो त्या संहिता निकले, शब्द एक शोधो त्या संहिता निकले, कूवो खोदो तो आखी सरिता निकले. साव अलग ज तासीर छे आ भूमिनी, साव अलग ज तासीर छे आ भूमिनी के महाभारत वावो ने गीता निकले. आवाज क्यांक दाताश्रीओ आपने अहीं प्राप्त थया छे, त्यारे आओ आ दाताश्रीओने आपणे सन्मानित करिए. चरोतर एज्युकेशन सोसायटी संचालित सरदार वल्लभ भाई पटेल हाईस्कूलमां आवाज एक दाता केतनभाई राणा जेमना माताश्री और पिताश्री अत्रे उपस्थित है, 1,85,000 की साउंड सीस्टम शाला ने आपी है, त्यारे शाला और चरोतर एज्युकेशन सोसायटी एमने सम्मानित करवा मांगे है, तो आपणे एमने आमंत्रित करीशू. केतनभाई राणाना माता पिताश्री स्टेज पर आवशे अने शाळाना आचार्य श्री मितेशभाई साहेब ने विनंती करूँ कि आप एमने सर्टिफिकेट आपी स्मृति चिन्ह आपी एमने सम्मानित करशो. चरोतर एजुकेशन सोसायटी सरदार वल्लभ भाई पटेल हाईस्कूल खेतीवाड़ी जेमा केतन भाई राणा जेवाना मातृश्री और पितृश्री अत्रे उपस्थित छे, जेवनु सन्मान शाळाना आचार्य श्री मितेश भाई पटेल करी रहा छे, स्मृति चिन्ह आपी अने सर्टिफिकेट आपी तेमनु सन्मान करी रहा छे. अत्रे आपणी वच्चे
હવે બીજા એક દાતા પ્રવીણસિંહ મહિડા જેઓએ 11,000 નું માતબરદાન શાળાને આપ્યું છે, શાળાના વિકાસ તેમજ, તો એવા દાતાશ્રીને અત્રે ઉપસ્થિત કરીએ છીએ, અમે એમને આમંત્રિત કરીએ છીએ. હું ડીએન હાઈસ્કૂલના આચાર્ય શ્રી ગિરીશભાઈ પટેલ સાહેબને વિનંતી કરું કે આપ શ્રી એમને સન્માનિત કરશો, સ્મૃતિ ચિહ્ન અર્પણ કરી અને સર્ટિફિકેટ આપી. અત્રે આપણી વચ્ચે ચરોતર એજ્યુકેશન સોસાયટી કાઉન્સિલ સદસ્ય શ્રી પિનલભાઈ પટેલ ઉપસ્થિત છે. તેઓને સ્વાગત કરવા માટે હું ગૌરવ સરને વિનંતી કરું કે આપ શ્રી એમનું અત્રે આ કાર્યક્રમમાં સ્વાગત કરશો. પિનલભાઈ પટેલ, ચરોતર એજ્યુકેશન સોસાયટી કાઉન્સિલ સદસ્ય શ્રી, ગૌરવભાઈ સાહેબ તેમનું સ્વાગત કરશે. बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी. देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी. दिल पर है दिलकश है दिलदार नजारे हैं, आज जमी पर उतरे कितने सितारे हैं. अगलो होश नवी दानम हम है दिल है और जानम बस दीवानगी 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 है. ना कोई रहसन ना रहबर ये इल्जाम लगे किस पर बस दीवानगी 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 है. All hot girls put your hands up and say Om Shanti Om. All the cool boys come on make some noise. થેન્ક યુ સ્ટુડન્ટ. અત્રે ઉપસ્થિત સૌવાલીગણ એવમ આણંદના નગર આણંદના પ્રબુદ્ધ નગરજનને નમ્ર વિનંતી કે આપ જ્યારે સાંસ્કૃતિક કાર્યક્રમ શરૂ થાય છે ત્યારે આપ વિડીયોગ્રાફી અને ફોટોગ્રાફી મોબાઈલમાં ન કરતા આપ ચરોતર એજ્યુકેશન સોસાયટીના ફેસબુક ઉપર લાઈવ આ કાર્યક્રમનું જીવંત પ્રસારણ જોઈ શકો છો. આપ આ ફેસબુકના પેજને ફોલો કરી અને જીવંત પ્રસારણ જોઈ શકો છો. તો આપ આ કાર્યક્રમની ગરિમા જળવાય એવું ક્યાંક સાહ સહકાર આપી અમને આભારી કરશો. ફરીથી એક વખત ચરોતર એજ્યુકેશન સોસાયટીના ફેસબુક પર આપ આ સંપૂર્ણ કાર્યક્રમનું જીવંત પ્રસારણ નિહાળી શકો છો. તો આપ આમાં સાહ સહકાર આપશો. તો કેમ છો ઓડિયન્સ, મજામાં?
અરે મજામાં કેમના ના હોય, મમ્મી પપ્પા બા બાપુ એ તો છોડો, અરે ઢીંચુકલો બાબલો પણ આવ્યો છે. નમસ્કાર, પ્રણામ, વેરી ગુડ ઇવનિંગ. સો બિફોર પ્રોસીડિંગ લેટ અસ ઇન્ટ્રોડ્યુસ અવર સેલ્ફ. સો આઈ એમ ચૌહાણ જાગૃતિ એન્ડ ધીસ ઇઝ માય કો હોસ્ટ. હે, આઈ એમ મિશ્રા વૈષ્ણવી. તો આઈ હુએ સભી આદરણીય અતિથિ ગણો કા હમ હમારી સંસ્કૃતિ ધ ફેસ્ટિવલ ઓફ ઇન્ડિયા મેં અપની દિલ કી ગહેરાઈયો સે સ્વાગત કરતે હૈ. આજ બચ્ચો કા જોશ, ટેલેન્ટ ઓર કુછ કર દિખાને કી હિંમત ઇસ મંચ પે પ્રદર્શિત હોને વાલી હૈ. અરે જરા દિલ થામ કર બેઠીએ, ક્યુંકી આજ કી શામ ભી કલ કી શામ જેસી રંગીન હોને વાલી હૈ. ઓર ઇસ કાર્યક્રમ કી શરૂઆત વસંત પંચમી કે ત્યોહાર સે હોને વાલી હૈ. તો આઈએ હમ સભી જ્ઞાન કે મંદિર કે દેવી માં શારદે કો યાદ કરતે હુએ હમારે ઇસ પ્રતિભાશાલી ઉત્સવ કી શરૂઆત કરતે હૈ. या कुंदेन्दु तुषार हार धवला, या शुभ्रवस्त्रावृता, या वीणा वरदंड मंडितकरा, या श्वेत पद्मासना, या ब्रह्माच्युत शंकर प्रबुधिधि, भी देव सदा वंदिता, सामा पातु सरस्वती भगवती, निशेष जाड्यापन्हा. अर्थात सबको पवित्र बनाने वाली, सबको पोषण देने वाली, बुद्धिमता ज्ञान पूर्वक ऐश्वर्य प्रदान करने वाली, अज्ञानता को दूर करने वाली ज्ञान की देवी माँ सरस्वती, जिनकी आराधना स्वयं भगवान ब्रह्मा विष्णु महेश और अन्य देवताओं द्वारा की जाती है, ऐसी माँ सरस्वती को हम सभी नतमस्तक प्रणाम करते हैं. अगर माँ सरस्वती जी के में बारे में कहा जाए तो ऐसी मान्यता है कि ब्रह्मा जी के मुख से निकली, अरे वो ब्रह्मा जी जो इस सृष्टि के रचिता हैं, ब्रह्मा जी के मुख से निकली ज्ञान और विद्या की देवी माँ सरस्वती का प्रगट्य हुआ था. और इसी वजह से ज्ञान के सभी उपासक वसंत पंचमी के दिन अपनी आराध्य देवी माँ सरस्वती की पूजा अर्चना करते हैं. तो लेकर मौसम की बाहर आया वसंत ऋतु का त्यौहार, दिल में भर के उमंग और प्यार, आओ हम सब मिलकर मनाए वसंत पंचमी का त्यौहार. तो मस्ती की पाठशाला में चार चांद लगाते हैं और एक बार तालियों की गड़गड़ाहट से हमारी फर्स्ट परफॉर्मेंस को बुलाते हैं, जो हमें और हमारी ऑडियंस को देने आ रही है माँ शारदे की कुछ छवियाँ. तो एक बार जोर से बोलो माँ शारदे की जय.
शिशु है अज्ञानी माता, इन चरणों का प्यार दे। अत्रे जैनिल नामनो दीकरो जेमना मम्मीनुं नाम छे गायत्रीबेन ते स्टेज पासे छे पोतानी मम्मी ने शोधी रह्यो छे। गायत्रीबेन ज्यां होय त्यांथी जैनिल ने आपनी साथे लई लेशो। गायत्रीबेन तेमनो दीकरो जैनिल अत्रे आपणी वच्चे मेहमान उपस्थित छे जेओनुं अत्रे स्वागत करवुं घटे तो एवज मेहमान श्री चंद्रकांत भाई सुथार जो सरदार वल्लभ भाई पटेल खेतीवाड़ी में शिक्षक तरीके फरज बजावी रहा है और सरदार पटेल खेतीवाड़ी हाईस्कूल में द्वारा 25,000 जेटली मातबर रकम आप है तो अत्रे चरोतर एज्युकेशन सोसायटी सम्मानित करवा जा रही है। तरह हूँ नूतन शिशुविहार आचार्य श्री बेला मैडम ने विनंती करूँ कि आप एमने स्मृति चिन्ह अर्पण करी सर्टिफिकेट अर्पण करी एमनु स्वागत करशो एमने सम्मानित करशो। दाताश्री माटे आपणे जोरदार ताड़ियों पाड़ीशू एमने ताड़ियोना गणगणाट थी वधावी लईशू। खूब खूब आभार साहेब आपनो। मैडम आपनो पण खूब खूब आभार। क्या अद्भुत परफॉर्मेंस था ये, कैसा लगा आप सबको? बेथलेहम की छोटी नगरिया चमका सितारा है, चरनी में आया यीशु मसीहा दूतों ने गाया है। अरे ये तुम क्या गा रहे हो? तुम्हें नहीं पता 25 दिसंबर यानी क्रिसमस का त्योहार। अच्छा तो ऐसी बात है, जरा और भी कुछ बता क्रिसमस के बारे में। क्रिसमस के दिन यीशु क्रिस्त का जन्म हुआ था। उस दिन रात को एक तारा कुछ ज्यादा ही चमक रहा था। उस तारे ने बड़े बड़े तारों के ज्ञानियों को यीशु के पास लाने में मदद की थी। लेकिन सबको पता कैसे चला और सब वहाँ पहुँचे क्यों? दूतों ने सभी जगह प्रचार किया था कि यहाँ मसीहा का जन्म होने वाला है और वही दुनिया का अगला राजा होगा। पर ये सुनते ही राजा सब घबरा ही गए यीशु के आने से। द्वार द्वार ढूंढवाया यीशु को पाया पता ना रे। ओ ये तो बड़ी दिलचस्प कहानी है। तुम्हें और भी जानना है इसके बारे में? हाँ हाँ जरूर, क्यों नहीं।
तो देर किस बात की, बुलाते हैं 8C के स्टूडेंट्स को जो हमें यीशु के जीवन के बारे में बताएंगे। सो गिव अ बिग हैंड ऑफ अप्लॉज टू द स्टूडेंट्स ऑफ स्टैंडर्ड 8C। Thank you.
इट वॉज फैब्यूलस परफॉर्मेंस। थोड़ा सा प्यार, थोड़ी सी दुआएं अता कीजिए, इन बच्चों के लिए जोरदार तालियां बजाइए। कोई पेशेवर कलाकार नहीं है, फिर भी समर्पित कितने हैं, इनके लिए खूब तालियां बजाइए, क्योंकि ये तो हमारे अपने हैं। फिर से जोरदार तालियां हो जाए इनके लिए। Oh wow, what a spirit of Christmas they have shown to us. So guys, I am your host from now, myself, Ma'am Anoina from Standard 9th B. वो सब तो ठीक है, लेकिन मैं अकेली क्यों खड़ी हूँ? कहाँ है मेरी co-host? ये ना हर बार लेट होती है। Sorry, all the guests present here. I am your co-host from now, myself, Kashvi Patel from Standard 7th B. So Kashvi, तू ready तो है ना? किस लिए? अरे यार, तू ये भी भूल गई क्या? चल ठीक है, मैं ही बता देती हूँ। तो ये है मकर संक्रांति, राइट नोरीना? अभी तो तुझे याद नहीं था ना? देखा मेरी भूलने की एक्टिंग, ये है मेरा जलवा, ये इतना मस्ती वाला त्योहार कौन भूल सकता है? तो छोटे बच्चों को भी याद होता है। इफ यू डोंट माइंड, एक शायरी हो जाए? हाँ हो जाए। तो अर्ज किया है, इशाद इशाद, मीठा खाओ और मीठा खिलाओ, खूब मिलकर पतंग चगाओ। मीठा खाओ और मीठा खिलाओ, खूब मिलकर पतंग चगाओ। साल में एक बार आता है ये दिन, साल में एक बार आता है ये दिन, सब मिलकर खुशियाँ मनाओ। वाह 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 वाह, बाय द वे मैं तो बहुत ही एक्साइटेड हूँ। कम डाउन नरीना, अभी स्टूडेंट्स आने वाले हैं परफॉर्मेंस लेकर। तो आइए बिना किसी रुकावट के शुरू करते हैं मस्ती वाला डांस। तो एक बार हो जाए काई पोछे। सो लेट अस वेलकम सिक्स डांस ग्रुप विद द वंडरफुल डांस। पुट योर हैंड्स टुगेदर। ढील दे दे रे भैया, ढील दे दे रे भैया, उस पतंग को ढील दे, जैसे ही मस्ती में आए। अरे जैसे ही मस्ती में आए, उस पतंग को खींच दे, ढील दे दे रे भैया। तेज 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 है मांझा अपना तेज है, तेज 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 है मांझा अपना तेज है। उंगली कट सकती है बापू, हो उंगली कट सकती है बापू, तो पतंग क्या चीज है रे? ढील दे दे रे भैया, ढील दे दे रे भैया, उस पतंग को ढील दे, जैसे ही मस्ती में आए, जैसे ही मस्ती में आए, उस पतंग को खींच दे, ढील दे दे रे भैया। उड़ी उड़ी जाए, कहने को तो खेल है ये तेरा मेरा सांझा, पर मेरा दिल है पतंग और तेरी नजर मांझा, मांझे से निपटी ये पतंग, जुड़ी जुड़ी जाए, उड़ी उड़ी जाए, उड़ी उड़ी जाए, दिल की पतंग देखो उड़ी उड़ी जाए। पता इसका तेरे प्रेम का एक तारा मन में यू बल बल बाजेगा। मुझे कब थी खबर इसकी, मेरे मन के सिंहासन पर
पर तू सदा को यूं विराजेगा। कोई भी कठिनाई हो या कोई हो मजबूरी, तेरी मेरी एक भी पल होवे नहीं दूरी। माझे से लिपटी ये कदम जुड़ी जुड़ी जाए, उड़ी उड़ी जाए, उड़ी उड़ी जाए, दिल की पतंग देखो उड़ी उड़ी जाए, उड़ी उड़ी जाए, उड़ी उड़ी जाए, दिल की पतंग देखो उड़ी उड़ी जाए, उड़ी उड़ी जाए, दिल की पतंग देखो उड़ी उड़ी जाए। ये जो पतंग है तेरे ही संग है, तेरी ही ओर देख मुड़ी मुड़ी जाए। ओ दिल उड़े, दो दिल उड़े, ऊंचे आसमानों में जुड़े। दो दिल उड़े, दो दिल उड़े, ऊंचे आसमानों में जुड़े। This performance was so beautiful, so elegant, was looking like a wow. So beautiful, so elegant, was looking like a wow. What a kite flying it was. Now you all should have more spirit because 26 January is around the corner. The dreams full of sacrifice came true. Then only the India becomes self-rule. Let's salute those heroes because of whom India become a republic nation. बलिदानों का सपना जब सच हुआ, देश तभी आजाद हुआ। आज सलाम करें उन वीरों को जिनसे भारत गणतंत्र बना। But do you know what happened on 26 January 1950? How can I forget that? The day on which our government formed and enforced our constitution. Yes, there is diversity in religion, tradition, clothes and taste. But we are proud of the only thing. Our tricolor is the best. Garba, Bhangra, Bihu, Lavani, Ghumar. There are several folk dances in India. That's why we say it happens only in India. There is unity in diversity. Punjab, Sindh, Gujarat, Maratha, Dravida, Uttar Banga. Vindhya, Himachala, Yamuna, Ganga, Uchchala, Jaladhi, Taranga. So, let's call students of class 5C. To celebrate Republic Day with us, with full of pride, patriotism and nationality. With their song, It happens only in India, it happens only in India. So let's enjoy their performance. जहाँ पांव में पायल, हाथ में कंगन, हो माथे पे बिंदिया, happens only in India. It happens only in India. Jahan paon mein payal, haath mein kangan, ho maathe pe bindiya. It happens only in India. It happens only in India. Thank you.
जहाँ जंग पे जाए सिपाही तो खुद सजनी तिलक लगाए। जहाँ जंग पे जाए सिपाही तो खुद सजनी तिलक लगाए। मुँह से तो कुछ ना बोले चुपके चुपके नीर बहाए। जंग पे जाए सिपाही तो खुद सजनी तिलक लगाए। मुँह से तो कुछ ना बोले चुपके चुपके नीर बहाए। और अशकों से अपने लिख कर भेजे प्यार की चिट्ठियाँ। जहाँ दिन निकले सुनकर शलोक गुरबाणी और अजान। जहाँ दिन निकले सुनकर शलोक गुरबाणी और अजान। जहाँ मजहब से ऊंचा है इंसान सारे एक समान। अरे आज नहीं है साँच को चाहे देख ले सारी दुनिया। शबरी के खाके बेर राम ने प्रेम की कथा चलाई। शबरी के खाके बेर राम ने प्रेम की प्रथा चलाई। मीरा ने पीकर जहर का प्याला प्रीत की रीत निभाई। जहाँ प्रेम की धुन पे गोपियों संग नाचे कृष्ण कन्हैया। कहीं होता है भैया साकी के मेले। अरे सावन के झूले कहीं पे बैसाखी के मेले। लगता है खुद कुदरत इस धरती पे आकर खेले। जहां मां से लोरी सुने बिना बच्चों को ना आए निलिया। ए मेरे देश इस कदर बढ़ता जा कि मैं तुझे नमन करता चलूं। तेरे नाम से मेरा दिल धड़कता है तेरी पनाह में दिल से खेलूं।
चरोतर एजुकेशन सोसायटी आयोजित चटकारो 2024 450 जेटली विसरती अने रस जरती वानगीओ अहींयाथी पीरसवामां आवी रही छे। आप सौ एनो अचूक लाभ लेशो। तो इतने शानदार परफॉर्मेंस के बाद तालियां तो बजनी ही चाहिए। आहो मर जावा मैं गुड़ खा के। ओए कशिश, तू पंजाबी कुड़ी जैसा क्यों कर रही है? अरे अगले परफॉर्मेंस के बारे में सुनेगी तो तू भी मेरे साथ आहू आहू करेगी। क्यों, ऐसा तो कौन सा परफॉर्मेंस है कि मैं भी तेरे साथ आहू आहू करूंगी? देख गर्ल सुन, लोरी आ रही है। लोरी? क्या लोरी आ रही है? तो इस बात पर मैं दो शब्द बोलना चाहूंगी। सुंदर मुंदर ये तेरा कौन विचारा, दुल्ला भट्टी वाला दुल्ले दीदी व्यवाई, शेर शक्कर पाई, कुड़ी दा लाल पटाका, कुड़ी दा सालू पाटा, सालू कौन समेटे। अर्थात लोरी पंजाबियों का खास त्योहार है जिसे वो बड़ी शान से मनाते हैं। दुल्ला भट्टी नामक एक व्यक्ति ने कुछ लड़कियों को बचाया था जिन्हें राजा दूसरे शहर में बेचने वाले थे। इसी जीत को याद कर कर लोरी मनाई जाती है। तो स्वागत करते हैं हमारे नेक्स्ट परफॉर्मेंस का, जो बोले सोनिया शास्त्री अकाल। चल जिंदू आवे चल शहर बाजारी, विक देने जिथे रुमाल। रुकावट के लिए खेद है। अहींयाथी ज्यारे तमे आ कार्यक्रम ने निहाळी ने प्रयाण करो छो त्यारे आपनो अमूल्य अभिप्राय अमने आपता रहेशो, जेनी व्यवस्था आप गेट नी बाजू में जोई सको छो। अमारी खूबी अने अमारी खामी अमने ज जणावशो, कारण के अमारी कोई बीजी शाखा नथी। आप सौ चरोतर एज्युकेशन सोसायटी संचालित विविध शाळाओ द्वारा जे लाइफ स्किल फेर योजवामां आव्यो छे तेमां विविध शाळाओना विद्यार्थियों द्वारा अत्रे उत्कृष्ट कृतियों प्रदर्शित थई रही छे। आप ए कृतियों ने निहाळी विद्यार्थियों ने प्रोत्साहित करशो। आ उपरांत कौशल्य शाळा, गणित विज्ञान भाषाकीय स्पर्धाओना स्टॉल्स पण छे, जेनी मुलाकात लई आप विद्यार्थियों ने प्रोत्साहित करशो। गांधीयन स्टडीजनी मुलाकात लई गांधीजी विशे पण આપણે સૌ માહિતી મેળવી અને આપણા જીવનને ખૂબ જ ઉત્કૃષ્ટ બનાવીશું। छोड़ी में झूठ ना बोली में, तू हर ना टोली में।
मेले नू चली मल्ला कट कुड़ते दे बटवे चल मेले नू चली आले फड़ कुंजियां ते सांबले तिजोरियां आले फड़ कुंजियां ते सांबले तिजोरियां कसमानू खांदाई तेरा घर वे चल मेले नू चली हो रौनक हो जू घट वे चल मेले नू चली चल मेले नू चली सारे देखते लोकी कुड़ी नचदी वो कुड़ी कितने बिच जावे थोड़ा पटदी लक पत्तना हिलावे कीड़े घूम घूम लावे पत्तना हिलावे कीड़े घूम घूम लावे अज किन्नी मैदान बिच बुकदी को यारो फटे चुकदी वो कुड़ी बीट उत्ते नचदी ना थकदी गली कुड़ी फटे चुकदी वो कुड़ी बीट उत्ते वो कुड़ी बीट उत्ते नचदी ना थकदी को यारो फटे चुकदी सोनिए परखना हौसले बुलंद सोनिए हाओ टप जांगे जीन वाली कंद सोनिए परखना हौसले बुलंद सोनिए हाय मंदे आए रूप तेरा कैमिया मंदे आए रूप तेरा कैमिया पटन वाले तलेंदे पटनी राखी रूप दी लई ये काम आऊगा बिल्लो अखरे सवारा पहन जटनी राखी रूप दी लई ये काम आऊगा ਤੇਰੇ ਸਵਾਰਾ ਟੇਡ ਜੱਟ ਨਹੀਂ ਕੀ ਰੂਪ ਦੀ ਲਈ ਇਹ ਕੰਮ ਆਊਗਾ ਬਿੱਲੋ ਤੇਰੇ ਸਵਾਰਾ ਟੇਡ ਜੱਟ ਨਹੀਂ तो फिर से एक बार जोरदार तालियां विजय पटेल के विद्यार्थियों के लिए। शौर्य व धैर्य की मूर्ति भारत के सुपुत्र छत्रपति शिवाजी महाराज एक महान देशभक्त आणि कुशल प्रशासक होते। एकीकडे ते खूब सामर्थ्यवान होते तो दुसरीकडे ते खूब दयालु शादी देखील ते। अर्थात वीरता और साहस की प्रतिमूर्ति भारत के वीर सपूत छत्रपति शिवाजी महाराज एक महान देशभक्त और कुशल प्रशासक थे। एक और वह बहुत शक्तिशाली तो दूसरी ओर वह अपनी दयालुता के लिए जाने जाते थे। 19 फरवरी 1630 को शिवाजी शाहजी भोसले का जन्म हुआ था और उनके अच्छे कार्यों की वजह से हम 19 फरवरी को शिवाजी जयंती भी मनाते हैं।
मित्र, मैंने सुना है कि शिवाजी ने कहा था शत्रु को कमजोर ना समझो, तो अत्यधिक बलिष्ठता समझकर डरना नहीं चाहिए। क्या तुम मुझे इसका मतलब समझा सकते हो? हाँ जरूर। इसका अर्थ यह होता है कि यदि हम अपने शत्रु को हमारे से ज़्यादा ताकतवर समझेंगे तो हम अपना आत्मविश्वास खो बैठेंगे। यदि हम अपने शत्रु को हमारे से ज़्यादा कमज़ोर समझेंगे तो हमारे अंदर गुरूरता आ जाएगी। इसीलिए अपने शत्रु को हमेशा अपने समान ही चमकना चाहिए। शिवाजी तो बहुत ज्ञानी थे। मैंने यह भी सुना है कि वो महाकाल यानी कि महादेव के बहुत बड़े भक्त थे। तुमने सही सुना है, शिवाजी महादेव के बहुत ही बड़े भक्त थे। और यही दिखाने और अगली परफॉर्मेंस लेकर आ रहे हैं 7th B के विद्यार्थी, जिनके स्वागत में जोरदार तालियां। चमके तेज तिलक तलवार शिवाजी, ओ शंभू रूप अवतार शिवाजी, हुई धरा धन्य जन लाल शिवाजी, राखी केसरिया की लाज शिवाजी। तेज तिलक तलवार शिवाजी, ओ शंभू रूप अवतार शिवाजी, हुई धरा धन्य जन लाल शिवाजी, राखी केसरिया की लाज शिवाजी। बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्लारी खड़क धड़क भड़क साली चटक मटक फटक साली दुश्मन की देखो जो फाट लावली। अरे बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्लारी खड़क धड़क भड़क साली चटक मटक फटक साली दुश्मन की देखो जो फाट लावली। अजने दे धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्लहारी खड़क धड़क भड़क साली चटक मटक फटक साली दुश्मन की देखो जो फाट लावली। जब आपके हौसले बुलंद हो जाते हैं,
जब आपके हौसले बुलंद हो जाते हैं तो पहाड़ जैसी विपत्ति और संघर्ष भी मिट्टी के ढेर लगते हैं। बच्चों के हौसलों को हमने देखा, आसमान को छूने की ताकत रखते हैं। अत्र उपस्थित जे वालीगण छे अने आणंदना प्रबुद्ध नगरजनों, आप व्यवस्था में अमने साह सहकार आपसो, थोड़ा पाछळ जसो, अहीं स्वयंसेवकों ने आप साह सहकार आपी, थोड़ा पाछळ जसो अने आ कार्यक्रमनी गरिमा ने जाळवशो। व्यवस्थाना भाग रूपे आप अमने साह सहकार आपो एवी विनंती करीए छे। शैक्षणिक संकुलनी आ गरिमा ने आप जाळवशो अने अमने साह सहकार आपशो। I hope you all have enjoyed the last performance. Just as I am Yugen, he is my partner Rezon. We are just so excited to praise Mother Saraswati on Vasant Panchmi because now we all are going to enjoy together. Hey, why are you screaming? Are you having a breakdown? No, I am just so excited to praise Mother Saraswati on Vasant Panchmi. What is that? You are actually don't know what Vasant Panchmi is? I don't know what it is, but can you tell me what it is? Yes, it is a festival that we praise Mother Saraswati and thank her for the education that she imparts to everyone. Hold your horses, everyone. So, without further ado, let's call upon Standard 6C to come and praise and also perform on the song Guru Ganesh Vandana in a fusion style. आशाओं के बादल छाए, कोई उम्मीद है ये जिंदगी रे। एक धरती का आंचल ओढ़े, दिल से दिल के धागे जोड़े, बांटे चाहा मैं अपनी खुशी रे। रीत की रीत सिखाते हुए फिर मिलाते हैं पर्दों पे हम, दिलों में प्यार की ज्योति जगाते हुए आ जाओ मिलके हम तुम ये कहे। गणदैवताय गणाध्यक्षाय धीमहि, गुणशरीराय गुणमण्डिताय गुणेशानाय धीमहि, गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि। एक
शंखदंताय वक्रतुंडाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय भालचंद्राय श्रीगणेशाय धीमहि चरोतर एजुकेशन सोसाइटी आयोजित चटकारो 2024 नो द्वितीय दिवस आप सौ 450 जेटली आ विसरती जती अने रस जरती वानगीओ स्वास्थ्यवर्धक आ वानगीओनो आप अचूक रसास्वाद माणसो। वाह क्या परफॉर्मेंस था, इन बच्चों ने तो स्टेज पे आग ही लगा दी। तो हो जाए एक और बार जोरदार तालियां इनके लिए। तन में है वो, मन में है वो, सारी सृष्टि जगत में है वो, कण कण में है वो। अरे तू क्या बोल रहा है, मुझे तो कुछ पता ही नहीं चल रहा। तुझे पता नहीं चला मैं किसकी बात कर रहा हूँ? नहीं भाई। अच्छा चल ये सुन, तो तुझे पता चल जाएगा। खुद को महादेव से जोड़ दो, बाकी सब महादेव पे छोड़ दो। हाँ हाँ अब पता चल गया, तो उनकी बात कर रहा है जो देवों के देव है, जिनसे काल भी डरे है, वो त्रिनेत्रधारी महादेव है। हाँ मित्र तो तुझे पता चल गया। हाँ भाई उनकी बात ही अलग है, जो सुकून नहीं पूरे संसार में। वाह वाह। जो सुकून नहीं पूरे संसार में वो सुकून है महादेव के दरबार में। वाह क्या बात कही है, धन्यवाद भाई। अच्छा चलो क्या मैं तुम्हें एक सवाल पूछ सकता हूँ? हाँ जरूर पूछो। क्या तुम्हें पता है नृत्य के देव कौन है? ऑब्वियसली नटराज अका शिव। फिर तो तुम्हें शिव के प्रसिद्ध नृत्य तांडव के बारे में भी पता होगा। नहीं मित्र मुझे शिव तांडव के बारे में कुछ ज्यादा तो नहीं पता, क्या तुम मुझे शिव तांडव के बारे में जानकारी दोगे? मैं नहीं लेकिन क्लास 8A के स्टूडेंट्स तुम्हें शिव तांडव की जानकारी जरूर देंगे। सच? हाँ भाई हाँ। अरे तो जल्दी से स्वागत करते हैं क्लास 8A के स्टूडेंट्स का, जो हमें दिखाने आ रहे हैं शिव तांडव की सुंदरता। Thank you.
राजमान बुद्ध नंद गद्ध गद्ध गज्ज लल्ल लाट गद्ध भाव गर किशोर चंद्रशेखर हृदि प्रदक्षिणा चरण कदा सुनी भवान्यम्
जिनके रोम रोम में शिव है वही विष पिया करते हैं, जमाना उन्हें क्या जलाएगा जो श्रृंगार ही अंगार से किया करते हैं। हर हर महादेव। फरी थी एक वक्त जोरदार ताड़ियों थे या विद्यार्थियों माटे। વાહ, શું તાંડવ રચ્યો છે ને આ લોકોએ, મને તો ખૂબ ગમ્યો. તો પછી આમના માટે જોરદાર તાળીઓ થઈ જાય. તો ચલીએ હવે પ્રોગ્રામને આગળ વધારીએ અને નવો તહેવાર ઉજવીએ. સારું. ક્રિશા, શું તને ખબર છે ફાલ્ગુન પૂર્ણિમા પર કયો તહેવાર આવે છે? અરે, તને આટલી નથી ખબર? મારો પ્રિય તહેવાર હોળી અને ધૂળેટી. હોળી તે વસંતના આગમનનો તહેવાર છે. અને આજ દિવસે નરસિંહ ભગવાને હિરણ્યકશ્યપનું વધ કર્યું હતું ને? હા, અને આ તહેવાર રવિ પાકની કાપણીનો તહેવાર પણ ગણાય છે. આ તહેવાર રંગો સાથે ખુશીઓથી ઉજવાય છે. પિચકારી કી ધાર, ગુલાલ કી બોછાર, અપનો કા પ્યાર, યહી હૈ યારો હોલી કા તહેવાર. હા, પણ હોળીમાં એટલી પણ ધૂળેટી ના રમવી કે પોતાના જ ઘરે જવા માટે આધાર કાર્ડ બતાવવું પડે. પ્રિન્સી, મસ્તી નહીં. સારું સારું, મસ્તી નહીં કરું. પણ શું તે ગામડાની હોળી જોઈ છે? ના, તે જોઈ છે? હા, ગામડામાં તો હોળી ગારો, માટી અને કીચડથી રમાય છે. અરે, એ બધું તો ઠીક. હોળીના દિવસે તો મને ઠંડાઈ પીવાની ખૂબ મજા આવે છે. અને મમ્મીના હાથના ઘૂઘરાની સુગંધ તો મારું મન હરી લે છે. એ બધું રહેવા દે, પ્રોગ્રામ પર ધ્યાન આપીએ. નેકર હોળીની વાતો તો ક્યારેય નહીં પતે. સારું, તો તું આટલું કહે જ છે તો બોલાવી લઈએ આપણે 7th A ના ખેલૈયાઓનું, તેમનું ગીત લઈને. હોલી ખેલે રઘુવીરા અવધ મે, હોલી ખેલે રઘુવીરા આપણી શાળામાં હોળી રમવા. તાલ સે તાલ મિલે મોરે બાપુઆ, બાજે ઢોલ મૃદંગ, મન સે મન ગાવે જો હો તો રંગ સે મિલ જાએ રંગ. હિલ મિલ આવે લોગ લુગાઈ, ભાઈ મહાન મેં પીરા યવત મેં હોરી ઘર રઘુવીરા, અરે હોરી ખેલ રઘુવીરા યવત મેં હોરી ઘર રઘુવીરા, હોરી ખેલ રઘુવીરા યવત મેં હોરી ઘર રઘુવીરા. આજ બિરજ મેં
आज बिरज में होली है रसिया, आज बिरज में होली है रसिया। हाँ भाई, रंग और गुलाल का इंतजाम हो गया। अच्छा चल ठीक है, मिलते हैं बाद में। अरे ये तू किस बारे में बात कर रहा था? तुम्हें नहीं पता होली आ रही है? अच्छा होली, होली यानी रंग गुलाल और पिचकारी का त्योहार। हाँ मेरे भाई हाँ, बस उसी के लिए तैयारियां कर रहा था। इस बार तो पूरी हवा में रंग बिखेर देंगे। इस बार तो कुछ ज्यादा ही उत्सुक लग रहे हो तुम होली के लिए। हाँ भाई हाँ, होली के लिए कौन उत्सुक नहीं होता। बात तो सही है तुम्हारी, होली जीवन में खुशियों के रंग लाती है, अपने संग उत्साह और उमंग लाती है। आखिर किसको इंतजार नहीं होता उस पल का जब हर किसी के हाथ में पिचकारी आती है। पर तुम्हें पता है हमारे यहाँ इलेवन साइंस के स्टूडेंट्स भी वही होली का उत्साह लाने आ रहे हैं। अच्छा ऐसी बात है, तो इतने इंतजार क्यों, बुला ना उनको जल्दी। तो तालियों के साथ स्वागत करते हैं इलेवन साइंस के स्टूडेंट्स का, जो पेश करने जा रहे अपना डांस ऑन द सॉन्ग होलिया में उड़े रे गुलाल कहियो रे मंगेतर से। चंग बम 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 पीलो बम बजा के चंग मंगेतर से होलिया
मैं उतारे गुलाल तैयार मंगे तर से हाँ होलिया मैं कोड़े ने गुलाल तैयार मंगे तर से સીઈએસ સ્થાપેલી અનોખી અદ્વિતીય પરંપરા એટલે ચટકારો. દરેક જીભના ગમતા સ્વાદને સંતોષી શકે માત્ર ચટકારો. સ્વાદની વિવિધતા એક જ જગ્યાએ ઉપલબ્ધ ડીએનના પટાંગણમાં. આ સ્વાદને આપ અચૂક માણસો. वाह वाह वाह, क्या अद्भुत नृत्य किया है, मजा ही आ गया. इनके लिए तालियां तो बनती ही है. खम्मा गणिसा, तेरा कई हाल चाल से? अरे तुम राजस्थानी भाषा में क्यों बात कर रही हो? क्योंकि मन ने हमारे मित्र ने गणगौर के बारे में बताया उसे और मन ने राजस्थानी बोलने की बड़ी इच्छा हुई से. तन ने यह त्योहार के बारे में कोई खबर है के? हाँ, गणगौर में
गण शब्द जुड़ा है शिव जी से और गौर शब्द जुड़ा है पार्वती जी से। कहते हैं कि शिव जी को पाने के लिए पार्वती जी ने खूब तपस्या की थी। ये पूरे 16 दिन का त्यौहार होता है। ये त्यौहार गौरी शंकर के सच्चे प्रेम को दर्शाता है। क्या तुम्हें पता है शिव जी क्या कहते हैं शक्ति को? शिव जी कहते हैं शक्ति को, मैं वैरागी शिव तू शक्ति मेरे तन की मेरे मन की, मैं अघोरा तो तू मेरे तन की राख है। शिव बिन शक्ति अधूरी, शक्ति बिन शिव अधूरे, जन्मों जन्म तक टूटे ना नाते ही कुछ ऐसे। तो इसकी छवि स्टेज पर छाने आ रहे हैं हमारे 5th के स्टूडेंट्स, तो आइए उनका तालों के साथ स्वागत करते हैं। प्यार मिल जाए पिया का प्यार मिल जाए, पिया का प्यार मिल जाए। प्यार में
Wow, what a wonderful performance given by those students. It was amazing. So, let's talk about our next performance. Mangal Bhavan Amangalhari Dravahu Sudashirath Ajar Vihari Ram Siya Ram Siya Ram Jai Jai Ram. Wow, what a marvelous song you are singing. Oh, thanks. You like it? Yes, even I started vibing on it. Then you must have to listen this Vrat Katha. What? Vrat Katha? Yes, Vrat Katha. Ram Navami. Ram Navami marks the birth of Prabhu Shri Ram. It is one of the most biggest and auspicious festival of India. Do you know? Shri Ram is seventh incarnation of Harinarayan Vishnu. And Ram Navami is celebrated on last day of Chaitra Navratri. Oh, Shri Ram. Yes, he was born to Kausalya and Dasarath in Ayodhya. He is greatest archer too. Do you know what was aim of Shri Ram's birth? Not actually. Shri Ram took birth to make us understand that even a prince or a god doesn't get a luxurious life. Like, he also have to suffer from an exile. And in that exile, the notable thing was the kidnapping of Ma Sita by Demon King Ravan. And at last, he proves that no darkness can defeat truth. Yes, by killing Ravan, he removes the demon. He removes the fear and darkness of Demon King Ravan. Now, do you want to watch a recap of it? Yes, why not? Then, without wasting any time, let's welcome students of class 5th B with a huge round of applause. अरे रुको, पहले उनके स्वागत में एक शायरी हो जाए. हाँ, जरूर. अयोध्या जिनका धाम है, श्री राम जिनका नाम है. अयोध्या जिनका धाम है श्री राम जिनका नाम है ऐसे मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के चरणों में हमारा प्रणाम है. जय श्री राम. सियावर रामचंद्र की जय. की आज्ञा से श्री राम सीता और भ्राता लक्ष्मण वन में जीवन व्यतीत कर रहे थे. वहां सुरपंखा कर रहे श्री राम पर आया. उसने विवाह का प्रस्ताव जताया मगर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम ने उसे अस्वीकार किया. सीता को देख सुरपंखा अपने राक्षस अवतार में आई. उसने माता सीता को हानि पहुंचानी थी. तभी लक्ष्मण ने बीच में आकर उसकी नाक काट दी. सुरपंखा ने ये बात रावण से कही. रावण ये अपमान सहन न कर पाया. उसने बिछाया जाल और स्वर्ण मृग के अवतार में भेजा मारीच को वन. दो देवी पधारिए पधारिए महात्मा. हम योगी हैं. किसी कुटी में हमारा प्रवेश वर्जित है. कुटी से बाहर आकर भिक्षा दो देवी. जय भोलेनाथ. योगीराज मैं इस सीमा रेखा से बंधी हूँ.
मैं इसे पार नहीं कर सकती। आप यहाँ तक आने का कष्ट करें? असंभव देवी, असंभव। मैं बंधी हुई भिक्षा स्वीकार नहीं करता और कुटी में प्रवेश करना मेरे योग धर्म का तिरस्कार है। जय भोलेनाथ। रुक जाइए योगीराज, ठीक है मैं आ रही हूँ। योगीराज मेरा आतिथ्य स्वीकार करें। चिल्लाओ जी भर के चिल्लाओ। दुष्ट, छोड़ मुझे। पापी, अधर्मी, छोड़ मुझे। स्वामी, स्वामी, मेरी रक्षा कीजिए। चिल्लाओ जी भर के चिल्लाओ। तुमने राम में ऐसा क्या गुण पाया? मान ज्ञान गुण सागर जय कपीस दिवलोक उजागर जय। मान ज्ञान गुण सागर जय कपीस दिवलोक उजागर। दूत अतुलित बल धामा अंजन पुत्र पवन सुत नामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी। हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीस दिवलोक उजागर जय। हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीस दिवलोक उजागर। अंजन वरन विराज सुबेसा कुंडल कुंचित केसा वज्र और ध्वजा विराजे कांधे मूंज जनेऊ साजे। हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीस दिवलोक उजागर जय। हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीस दिवलोक उजागर जय। शिव का रूप हो, मैं तुम्हें क्यों ना पहचान सका। श्री राम, आप विष्णु के अवतार हो, मुझे क्षमा करना। श्री राम की जय हो। जय श्री राम। श्री राम की जय हो। जय श्री राम। श्री राम की जय हो।
श्री राम जी का परचम लहरा के आए हैं भगवान हरे, अरे रावण की लंका जला के आए हैं भगवान हरे। कालदर्शी के ये अंश पवन वेग के वंश अष्ट सिद्धि दाता उड़े प्राकाम्य सिद्धि संग सारा समुद्र ये लांगे महाबली रुद्रंश सिंह काका वध करके पहुँच लंका बजरंग सीता माता चरण कमल स्पर्श कर ये दिव्य ललन पहुँचाए संदेश आएंगे श्री राम लखन जल्दी बात करे फल दे खुश हुई कुल देवी सीता जगत जन दे। अरे बोल बजरंग बली की जय, अरे बोल बजरंग बली की जय, माता अंजनी के लाल महाबली की जय, अरे बोल बजरंग बली की जय। श्री राम जी का परचम लहरा के आए हैं भगवान हरे, अरे दुश्मन की लंका लगा के आए हैं भगवान हरे। श्री राम जी का परचम लहरा के भगवान हरे, अरे रावण की लंका जला के आए भगवान। गूंजता रहेगा सदियों तक एक ऐसा अंजाम लिख देंगे, गूंजता रह जाएगा सदियों तक ऐसा अंजाम लिख देंगे, लहू के हर कतरे से जय श्री राम लिख देंगे। फिर से जय श्री राम, जोरदार तालियां हो जाए इन बच्चों के लिए। अरे भाई रुको, ये बच्चों ने तो बहुत अच्छा ड्रामा किया था। जय श्री राम, माइसेल्फ दियो भावेन पंड्या फ्रॉम सिक्सी। राम राम भाई सारा ने, मैं हूँ अमृत का रुग्वेद सिक्सी से। रुग्वेद, तुझे पता है कि मेरा फेवरेट त्योहार कौन सा है? दिव्य, तेरा फेवरेट त्योहार कौन सा है उसके बारे में मुझे तो नहीं पता। मेरा फेवरेट त्योहार है रामनवमी। और तुझे पता है कि हम रामनवमी क्यों मनाते हैं? दिव्य, रामनवमी क्यों मनाते हैं उसके बारे में मुझे थोड़ा थोड़ा पता है, पहले तू बोलना। तो ऐसा माना जाता है कि उत्तर प्रदेश के अयोध्या शहर में राम जी का जन्म हुआ था, इसीलिए हम रामनवमी मनाते हैं। और ऐसा माना जाता है कि अपने गुरु से उन्होंने ऐसी शिक्षा प्राप्त की थी कि वो सबसे अच्छे धनुर्धारी बने थे। हाँ, और दिव्य, राम भगवान के माता पिता का नाम राजा दशरथ और रानी कौशल्या था, और वो विष्णु जी के 10 अवतारों में से भी एक अवतार माने जाते हैं। हाँ, तो इससे पहले मैं एक शायरी बोलना चाहता हूँ। इरशाद इरशाद। मन राम का मंदिर है यहाँ उसे विराजे रखना, मन राम का मंदिर है यहाँ उसे विराजे रखना, पाप का कोई भाग नहीं होगा बस राम को थामे रखना। वाह वाह दिव्य, तेरी शायरी सुनने के बाद मुझे भी शायरी बोलने का मन हुआ है। तो बोल इरशाद इरशाद। गगन छोड़े अपना आसमां, गगन छोड़े अपना आसमां, लहरे छोड़े अपना किनारा, लहरे छोड़े अपना किनारा, जब गुंजे जय श्री राम का नारा। वाह वाह, तूने तो बहुत अच्छी शायरी बोली थी। तो फिर रामनवमी बनाने के लिए बुलाते हैं 7C के बच्चों को, और इससे पहले आप भी हमारे साथ बोलिए जय श्री राम, सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। भरोसे है हम तेरे ही सहारे, दुविधा की घड़ी में ये मन तुझको ही पुकारे, तेरे ही बल से है बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा, मंत्रों से बढ़ के तेरा नाम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम राजा राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
लिए राम पे आए। प्रेम कोई हमारे और न जाने, राम से रूठे राम से माने। राम सिया की करुण कहानी, एक है चंदन एक है पानी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। अनंत हरि कथा अनंता, कह ही सुनही बहु विधि सब संता। राम रतन धन जो कोई पाए, जीवन भर रामायण गाए। मंगल भवन अमंगल हारी, सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। We'll be right back.
સંયમીઓના મોડામાં પણ પાણી લાવે એ સીએસનો છટકારો. બાળક આબાલ વૃદ્ધ સૌની રુચિ પ્રમાણેની વાનગીઓનો સમૂહ એટલે છટકારો. આ છટકારાની વિવિધ વાનગીઓનો આપ સૌ રસાસ્વાદ માણતા રહેશો. વાહ, શું અદ્ભુત પરફોર્મન્સ હતો. આવત પર એક શાયરી થઈ જાય. હા, ઇરશાદ ઇરશાદ. ના પૈસા લગતા હૈ ના ખર્ચા લગતા હૈ. વાહ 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 વાહ. ના પૈસા લગતા હૈ ના ખર્ચા લગતા હૈ. રામ રામ બોલે બડા અચ્છા લગતા હૈ. શાયરી તો સારી છે, પરંતુ આજે કેમ યાદ આવી? શું તને ખ્યાલ નથી, 22 જાન્યુઆરી આવે છે. કે 22 જાન્યુઆરી એ શું છે? અરે, 22 જાન્યુઆરી રામ મંદિરની પ્રાણ પ્રતિષ્ઠા છે. 500 વર્ષ પછી આ સ્વર્ણ અવસર આવ્યો છે. હા, પરંતુ આની ખુશીમાં તું આજનો પાવન દિવસ ભૂલી ના જતો. કેમ, આજે શું છે? તું ભૂલી ગયો, આજે હનુમાન જયંતી છે. સારું થયું તો યાદ દેવડાયો. હા, પણ તને ખબર છે હનુમાન જયંતી કેમ ઉજવવામાં આવે છે? હા, કારણ કે આ દિવસે શિવજીએ રામજીના ભક્ત બની હનુમાનજીના રૂપમાં તેમનો 11મો અવતાર લીધો હતો. હવે તને એટલી તો ખબર હોવી જ જોઈએ કે આ તહેવારને કેવી રીતે ઉજવવામાં આવે છે. હા, આ દિવસે લોકો વિવિધ પ્રકારના પ્રસાદ બનાવે છે, રામાયણના પાઠ થાય છે, હનુમાનજીની પૂજા કરે છે અને ઘણા લોકો તો 108 વાર હનુમાન ચાલીસાનો જાપ પણ કરે છે. પરંતુ ધ્રુવ, તને એવું નથી લાગી રહ્યું કે આપણે કંઈ ભૂલીએ છીએ? હા, પણ પરંતુ શું ભૂલીએ છીએ? અરે હા, આપણો આવનારો પરફોર્મન્સ. તો ચાલો હનુમાનજીને નૃત્ય ધારા ઉજવવા બોલાવીએ 9th A ના વિદ્યાર્થીઓને, જેમનું ગીત છે મહાબલી મહારુદ્ર. અને હા, 22 જાન્યુઆરી ઘરની બહાર દીપક પ્રગટાવવાનું ભૂલતા નહીં. જય જય સિયારામ. पराक्रम से गूंजे त्रिभुवन धरती पाताल दुष्ट भंजन जल सागर करे पराजय क्रंदन त्रिकाल निरंतर लोक वंदन महाबली महारुद्र महाबच्चा शौर्यवान वीर हनुमान महाबली महारुद्र महाबच्चा शौर्यवान वीर हनुमान चेहरे से झलकती नम्रता आंखों में शांत चित की छाया लहरा के आए हैं भगवान हरे, अरे राम
काज लागे आए है भगवान हरे काल दर्शी के ये अंश पवन वेग के वंश अष्ट सिद्धि दाता उड़े प्राकाम्य सिद्धि संग सार समुद्र ये लांगे महाबली रुद्रंश सिंह का कवच करके पहुंच लंका बजरंग सीता माता चरण कमल स्पर्श कर ये दिव्य ललन पहुंचाए संदेश आएंगे श्री राम लखन जल्दी बात करे फल दे खुश हुई कुल देवी सीता जगत जन दे अरे बोल बजरंग बली की जय अरे बोल बजरंग बली की जय माता अंजनी के लाल महाबली की जय अरे बोल बजरंग बली की जय श्री राम जी का परचम लहरा के आए है भगवान हरे अरे दुश्मन की लंका लगा के आए है भगवान हरे श्री राम जी का परचम लहरा के अरे रावण की लंका जला के आए है भगवान हरे यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूना विनाशाय च दुष्कृता धर्म संस्थापनार्थाय संभवानि युगे युगे। तुझे ये श्लोक सुनकर कुछ याद आया? हाँ, महाभारत के अरे गीता के कृष्ण क्या कहते हैं कि जब जब धर्म की हानि होगी और अधर्म बढ़ेगा तब तब मैं दुनिया में अवतार लेकर आता रहूंगा और अधर्म का नाश एवं सनातन धर्म की स्थापना करूंगा। मैं यानी कि कृष्ण यानी कि राम हर युग में अवतार लूंगा, जन कल्याण करूंगा, पापों को नष्ट करूंगा, पापियों का संहार करूंगा, अरे सनातन धर्म की रक्षा करूंगा एवं स्थापना भी करूंगा। जो पूरे जगत के पिता हैं, जिन्हें हम सभी जगन्नाथ के नाम से जानते हैं, तो उन्हीं की रथ यात्रा डीएन कैंपस में आ चुकी है। तो आइए मस्ती की पाठशाला में चार चांद लगाते हैं और एक बार जोरदार तालियों के साथ फौजी के बच्चों को मंच पर बुलाते हैं। तो जरा ध्यान से सुनिएगा, जगन्नाथ जिसका नाम है, पूरी जिसका धाम है, अरे जगन्नाथ जिसका नाम है, पूरी जिसका धाम है, वो भगवान को हमारा प्रणाम है। एक बार जोर से बोलो जय जय जगन्नाथ। Love
कृष्ण दामोदरम राम नारायणम जानकी वल्लभम उपस्थित सौ आणंदना प्रभुत नगरजनों एवं वालीगण आप सबने एक नम्र विनंती है कि आप ज्यारे आ सांस्कृतिक कार्यक्रम निहाळी रहा छो त्यारे आ कार्यक्रम की वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी न करशो। आप सबने एनु जीवन प्रसारण फेसबुक ना चरोतर एजुकेशन सोसायटी पेज पर जोवा मळशे। तो आप फेसबुक ना ए पेज ने फॉलो करी आनु जीवन प्रसारण निहाळशो। स्वाद अने सुगंधनो उत्सव एटले सीएसनो चटकारो। आ स्वाद अने सुगंधने आप अचूक माणसो चटकारानो स्वाद लेशो। कुछ शाम आती है खुशियां लेकर, कुछ शाम जाती है खुशियां देकर, लेकिन आज की शाम आई है हम सबको साथ लेकर। ऑन कर। वाह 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 वाह, क्या बात कही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बड़े ही प्यार के साथ। तो अर्ज किया है, इरशाद इरशाद, कभी जोर से बरसती तो कभी गुम सी है, कभी जोर से बरसती तो कभी गुम सी है, ये बारिश भी ना कुछ तुम सी है। अरे वाह, क्या बोली हो तुम, पर अचानक तुम्हें बारिश की याद क्यों आ गई? क्योंकि जो आज का हमारा परफॉर्मेंस है वह हमें कुछ ऐसे ही अंदाज में ले जाने वाला है। तुम कौन से अंदाज की बात कर रही हो, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। चलो मैं तुम्हें कुछ बताती हूँ, इससे तुम्हें पता चलेगा। नन्ना रे नन्ना रे नन्ना रे नन्ना रे, बरसो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा बरसो। तो क्या आपको इससे कुछ पता चला? अरे ये पब्लिक है, ये सब जानती है, ये पब्लिक है। तो चलिए स्वागत करते हैं स्टैंडर्ड 9 के बच्चों का, जो अपना नृत्य वर्षा ऋतु में मनाते हैं। मन धड़काए बदरवा, मन धड़काए बदरवा, मन धड़काए बदरवा।
मेघा काले मेघा पानी तो बरसाओ, बिजली की तलवार नहीं बूंदों के बाण चलाओ। मेघा छाए बरखा लाए गिर गिर आए गिर के आए, गए दिन बदल तू घर से निकल बरसने वाला अमृत जल। दुविधा के दिन बीत गए भैया मलहार सुना, चमक चमक देखो बिजली चमके, मन धड़काए बदरवा मन धड़काए बदरवा मन मन धड़काए बदरवा। आंखों में मंजिलें थी गिरे और संभलते रहे, आंधियों में क्या दम था चिराग हवा में भी जलते हैं। हमने देखा हमारे चिरागों को जो इस रात में भी रोशनी फैला रहा है। फिर से इन बच्चों के लिए जोरदार ताली हो जाए। बहना ने भाई की कलाई पे प्यार बांधा है, प्यार के दो तार से संसार बांधा है,
अरे ओ कशिश, तुझे क्या हुआ? तू एकदम से इतनी शांत क्यों हो गई? तुम्हें पता है, भाई बहन का रिलेशन टॉम एंड जेरी जैसा होता है। तेरी मेरी बनती नहीं और तेरे बिना मेरी चलती नहीं। हाँ हाँ, तूने बिल्कुल सही कहा, सारे भाई एक जैसे ही होते हैं। और अगर खास करके भाई छोटा हो तो कुरकुरे जैसा टेढ़ा है पर मेरा है। हाँ हाँ, हर रक्षाबंधन बस मैं यही सोचती हूँ कि मेरे भाई को दुनिया की सारी खुशी मिले। तुम्हें पता है, मुझे रक्षाबंधन बहुत पसंद है। क्यों तुम्हें रक्षाबंधन बहुत पसंद है? क्योंकि उसमें ढेर सारे गिफ्ट और पैसे भी तो मिलते हैं। तो पैसों का मामला है तो इस बात पर मैं दो शब्द कहना चाहूंगी। हो जाए हो जाए। टूटने से भी ना टूटे ये ऐसा, टूटने से भी ना टूटे ये ऐसा बंधन है जिसे सारी दुनिया कहती रक्षा बंधन है। वाह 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 वाह। सो नाउ वेलकम द स्टूडेंट्स ऑफ स्टैंडर्ड 8B विद देयर परफॉर्मेंस। कच्चे धागों का ये रिश्ता बन जाता है बचपन से, मरते दम तक साथ निभाए, बंध की रक्षा बंधन से। जो कहना है एक हजारों में मेरी बहना है, सारी उम्र हमें संग रहना है, फूलों का तारों का सबका कहना है, एक हजारों में मेरी बहना है, सारी उम्र हमें संग रहना है, फूलों का तारों का सबका कहना है।
एहसास दिल के रिश्ते का रिश्ता ये अपना रब की रुबाई मैं रहूं ना मैं तेरे बिना तू रहे ना तू मेरे बिना मैं रहूं ना मैं तेरे बिना तू रहे ना तू मेरे बिना धागों से बांधा एहसास तुमसे मिलने का मिलना ये अपना रब की रुबाई मैं रहूं ना मैं तेरे बिना तू रहे ना तू मेरे बिना मैं रहूं ना मैं तेरे बिना तू रहे ना तू मेरे बिना विद्यार्थीनो सर्वांगी विकास एटले तेनी छुपायेली सुसुप्त आवडतनो विकास सुबहार लावो अने सुविकसावो एनी ओळख एटले ज कारकिर्दी घडतर बाळकोनी नकलपी होय एवी स्किलनुं प्रदर्शन आपने तथा आपना संतानोने प्रेरणा अर्पे एवो आवडतनो अनोखो मेळो एटले स्किल फेर एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम अरे पिछला डांस तो देख के मेरा दिल भर आया हाँ यार इन्होंने तो सच में माहौल ही बदल दिया हाँ तो चल मुझे ये बता कि मैं प्यार की परिभाषा किसने समझाई थी तो तू भगवान श्री कृष्ण की बात कर रहा है ना अरे बिल्कुल सही अरे उनकी और गोपियों के अनन्य प्रेम के कारण ही तो हमें प्यार की परिभाषा समझ आई थी हाँ जब श्री कृष्ण गोकुल में मुरली बजाते हैं रास रचाते हैं तो वहाँ का दृश्य तो मेरा मन मोह लेता है भाई हाँ पर सबसे सच्चा प्रेम तो राधा कृष्ण के बीच में था है और हमेशा रहेगा तू बात तो कह रहा है पर मैंने तो सुना था कि श्री कृष्ण गोकुल के गोपियों के साथ रास खेलते थे भले ही वो गोपियों के साथ रास खेलते थे पर इसके बारे में मैं कुछ कहना चाहता हूँ हाँ हाँ बोल बोल राधा की चाहत है कृष्ण उनके दिल की विरासत है कृष्ण राधा की चाहत है कृष्ण उनके दिल की विरासत है कृष्ण भले कितना भी रास रचा ले कृष्ण फिर भी दुनिया कहती है राधे कृष्ण राधे कृष्ण अरे बस बस मैं तो तुझे सिर्फ परख रहा था अब तो मुझे भी देखना है महाराज पर ऐसा क्यों बोल रहा है तू अरे मत ही पूछ तो बेहतर है क्या हुआ बता मुझे अरे मुझे इससे पहले महाराज देखने का भी मौका ही नहीं मिल पाया तो चल आज तू देख ही लेगा कि कैसे किया जाता है महाराज पर कैसे जन्माष्टमी तो चली गई अरे वही तो है हमारा अगला परफॉर्मेंस अच्छा वो तो फिर देर किस बात की जोरदार तालियों के साथ बुलाते हैं 10th A को जो जन्माष्टमी पे महाराज परफॉर्म करने आ रहे हैं सर कैसा था गोकुल नो गोवालियो हे हो गोकुल नो गोवालियो तू गोवालन गोकुलनी गोकुल नो गोवालियो तू गोवालन गोकुलनी ये हाल ने रमी रास गोरी जामी जगत रास रे हाल ने रमी रास गोरी जामी जगत रास रे गोकुल नो गोवालियो हे गोकुल नो गोवालियो तू गोवालन गोकुलनी गोकुल नो गोवालियो तू गोवालन गोकुलनी राधा के संग में आज रास रचे कृष्ण गाना गाना की धुन पे आज झूमे कैसे देखो राधा आई पूना की जानी रास रचे कृष्ण गाना झूमे कैसे देखो राधा
बुध बुध दावा के संग खलिया भी दावा के हो पुझे पुझे उत्सव में जग सारा आज राधा कृष्ण कृष्ण राधा आई पूनम की जारी रात राधा कृष्ण कृष्ण राधा સીએસએસ સ્થાપેલી અનોખી અને અદ્વિતીય પરંપરા એટલે ચટકારો. દરેક જીભને ગમતા સ્વાદને સંતોષી શકે માત્ર ચટકારો. આપ આ ચટકારાની વાનગીઓનો અચૂક લાભ લેશો. મંઝિલ યું હી નહીં મિલતી રાહી કો, મંઝિલ યું હી નહીં મિલતી રાહી કો, જુનૂન સા દિલ મેં જગાના પડતા હૈ, પૂછા ચિડિયા સે કે ઘોસલા કૈસે બનાતા હૈ, પૂછા ચિડિયા સે કે ઘોસલા કૈસે બનતા હૈ, વો બોલી તિનકા તિનકા ઉઠાના પડતા હૈ. ઓ વાવ, વોટ એન અમેઝિંગ પરફોર્મન્સ ઇટ વોઝ. સો એવરીવન, આર યુ એન્જોયિંગ ધીસ ઇવનિંગ એન્ડ ધીસ વન્ડરફુલ ઇવેન્ટ? તો ઇસ ઇવેન્ટ કો બરકરાર રખતે હુએ હમ હૈ આપકે હોસ્ટ કમ દોસ્ત. યે હૈ નોરીના, યે હૈ કશવી. તો અર્જ ક્યા હૈ? ઇરશાદ ઇરશાદ, ચુપચાપ નહીં થોડા શોર સે હોના ચાહીએ, ચુપચાપ નહીં થોડા શોર સે હોના ચાહીએ, તાલો સીટો કા હલ્લા થોડા જોર સે હોના ચાહીએ. વાહ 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 વાહ. ઓકે ગાઈઝ, આર યુ ઓલ રેડી ફોર નેક્સ્ટ પરફોર્મન્સ? સો અવર નેક્સ્ટ પરફોર્મન્સ ઇઝ, વેટ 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 નરીના, હમ અપને ઓડિયન્સ કો હિન્ટ દેતે હૈ, દેખે તો સહી વો જવાબ દે પાતે હૈ યા નહીં. ઓકે ઓકે ઓકે. तो आपके टूथपेस्ट में नमक हो या ना हो, आपके टूथपेस्ट में नमक हो या ना हो, मगर आपके खून में देशभक्ति का नमक तो जरूर होना चाहिए. वाह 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 कश्मी, ये सुन के ना मुझे भी कुछ बोलने का जी कर रहा है. क्या मैं बोलूं? हाँ हाँ, ये भी तो कोई पूछने की बात है. मुझे ना तन चाहिए ना धन चाहिए, मुझे ना तन चाहिए ना धन चाहिए, बस अमन से भरा ये वतन चाहिए. और जब तक जिंदा रहूं इस मातृभूमि के लिए, और जब तक जिंदा रहूं इस मातृभूमि के लिए, और जब मरूं तो तिरंगा कफन चाहिए. आई थिंक नोरीना, आई थिंक हमारे ऑडियंस को हिंट तो मिल ही गई होगी ना. हाँ, क्यों नहीं. ओके, सो लेट अस वेलकम 6B डांस ग्रुप टू शो पेट्रिज्म ऑन द स्टेज. सो प्लीज वेलकम ऑन स्टेज 6B डांस ग्रुप, गिव अ बिग हैंड्स. हो मारे या कोई मारे ना, यहाँ अपनी भी थोड़ी अदा थोड़ा अंदाज है. ऐसे हैं चाहे वैसे हैं, अरे जो भी हैं जैसे हैं, खुद पे हम नाज है. कहते हैं हमको प्यार से इंडिया वाले, छूटते दिल के तार से इंडिया वाले, हर जीत जीत ले हार से इंडिया वाले, दुश्मन के छक्के छुड़ा दे हम इंडिया वाले.
है हमको प्यार से इंडिया वाले चूल्हे पे दिल के तार से इंडिया वाले छीन ले हार से इंडिया वाले दुश्मन के छक्के छुड़ा दे हम इंडिया वाले उंगली पे सबको नचा दे हम इंडिया वाले અમારા આમંત્રણને માન આપી પધારેલ મહેમાનશ્રીઓ એવમ આણંદના નગરજનોને આપ સૌ અત્રેથી પ્રયાણ કરો ત્યારે આપનો અમૂલ્ય અભિપ્રાય અમને અચૂક આપશો. અત્રે ઉપસ્થિત સૌ વાલીગણને ફરીથી એક વખત નમ્ર વિનંતી કે જ્યારે સ્ટેજ ઉપર પરફોર્મન્સ ચાલતું હોય ત્યારે આપ ફોટોગ્રાફી અને વિડીયોગ્રાફી ન કરતા ચરોતર એજ્યુકેશન સોસાયટીના ફેસબુક પેજ પર આપ આ કાર્યક્રમનું સંપૂર્ણ જીવંત પ્રસારણ નિહાળી શકો છો. તો આપ એમાંથી આપના જે તે રિલેટિવ્સ છે એમને લિંક પણ મોકલી શકો છો. અમે તમારી લાગણીઓને સમજીએ છીએ, બસ આપ અમારી માગણીઓને સમજશો એવી આશા રાખીએ છીએ. હાઉઝ ધ જશ? હાય સર. હાઉઝ ધ જશ? હાય સર. પરફોર્મન્સ જોઈને તો રૂવાટી ઊંચી થઈ ગઈ. અરે કાવ્યા, આ વાત જ એવી છે, આજકલ તો ગર્લ્સ ભી પાર્ટિસિપેટ કરે છે મિલિટરીમાં. હા, ઇસીલિયે કિસીને તો કહા હૈ આન દેશ કી શાન દેશ કી હૈ સંતાન તીન રંગો સે રંગા તિરંગા અપની યે પહેચાન હૈ. યસ, ઇટ ઇઝ વેરી ટ્રુ. નાવ ડેઝ મૂવીઝ આર સ્ક્રિપ્ટેડ એન્ડ ડેડિકેટિંગ ફોર ઇન્ડિયન આર્મી. હા, આઈ સીન મેની ઓફ ધેમ લાઈક વોર, રંગ દે બસંતી, ચક દે ઇન્ડિયા. અરે, હેવન્ટ યુ સીન ઉરી ધ સર્જિકલ સ્ટ્રાઈક? નો, આઈ હેવ નોટ. એમ આઈ મિસિંગ સમથિંગ ગ્રેટ? યસ, યુ આર મિસિંગ સમથિંગ ગ્રેટ, બીકોઝ ઇન દેટ મૂવી ઇટ ઇઝ શોન દેટ મેજર વિહાન શેરગિલ કન્વર્ટ અ ઓપરેશન અગેન્સ્ટ મિલિટન્ટ એન્ડ અટેક્ડ બેઝ ઇન ઉરી કાશ્મીર 2016. ઇઝ ધેટ સો? After all, Indian Army gives much more for their citizen. Yes, it is very true. In that movie, it is shown that the soldier couldn't even cry when his brother-in-law died. Arre, it's... I just want to see that movie. I'm going now. Bye! Arre, arre! Ruko, ruko! 11, 12 commerce ke boys aa hi rahe hai dikhane. Arre, to jaldi bulana! Ruko, ruko! Zara sabar karo, to bulate hai commerce ke boys ko. Leke action on Uri! To ho jai jordar taliya! ભગવાન બચા લિયા.
फर्ज और फर्जी में बस एक मात्रा का अंतर होता है। अगर मैं अपने देश अपने भाइयों के लिए अब नहीं लड़ा तो मैं अपनी नजरों में फर्जी बन के रह जाऊंगा। सर आई प्रॉमिस यू, आप मुझे कहीं भी भेज दीजिए, मैं अपने हर एक सिपाही को जिंदा सही सलामत वापस लाऊंगा। पाकिस्तान जो भाषा समझता है उसी भाषा में पाकिस्तान को समझाने का समय अब आ गया है। सर्जिकल स्ट्राइक सर, ये हिंदुस्तान चुप नहीं बैठेगा। ये नया हिंदुस्तान है, ये घर में घुसेगा भी और मारेगा। जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं वो बात आप मरते दम तक अपने हलक से बाहर नहीं निकालेंगे। 28 सितंबर देर रात को मैं आपको उरी में हुए शहीद भाइयों के मौत का बदला लेने का मौका देने जा रहा हूं। जिस बेरहमी से आतंकवादियों ने कायरों की तरह हमारे निहत्ते भाइयों को नींद में मारा था, उस बेरहमी का घातक जवाब, उनका सर धड़ से अलग करने का मौका देने जा रहा हूं। क्या आप इस मिशन के लिए तैयार है? यस सर। क्या बदले के लिए आपका खून खोल रहा है? यस सर। कमांडर्स, हू आर वी? इंडियन आर्मी सर। इंडियन आर्मी ने जंग शुरू नहीं की थी, बट वी विल ब्लडी हेल फिनिश इट। यस सर। हाउ इज द जोश? हाय सर। हाउ इज द जोश? हाय सर। अच्छा, हाउ इज द जोश? हाय सर। सलाम करें उन्हें जिनके हिस्से में ये मुकाम आता है। किस कदर खुश नसीब है वो लोग, खून जिनका वतन के काम आता है। हर हर महादेव। हो मारे या कोई मारे ना, यहाँ अपनी भी थोड़ी अदा थोड़ा अंदाज है। ऐसे है अरे जो भी है जैसे है, खुद पे हम नाज है। जानना हमको ये जमाना, चाहो तो हमको आजमाना। प्यार बाज हम, जान साज हम, इश्क बाज दिल वाले, कहते हैं हमको प्यार से। इंडिया वाले छूटते दिल के तार से, इंडिया वाले जीतले हार से, इंडिया वाले।
बिंदिया इक तेरा नाम है साचा मन मेरी आने पाचा बस नाम तेरा माँ हो एक पहचान मेरी तू ही जिंद चान मेरी तू ही जहान मेरा माँ हो तुझ पे वार ना सौ वारी जान मैं तुझ पे वार ना सौ वारी जान मैं तेरे कुर्बान मेरी माँ एक सैनिक ने क्या खूब कहा है, गजरे की खुशबू को महकता छोड़ आया हूँ मैं, नन्ही सी चिड़िया को चहकता छोड़ आया हूँ, मुझे छाती से अपनी तू लगा लेना ए भारत माँ, मुझे छाती से अपनी लगा लेना तू ए भारत माँ, मैं अपनी माँ की बाहों को तरसता छोड़ आया हूँ। The last dance was fabulous and the shayari too, Manav. Yes, Priyansu, they performed very well. It was amazing. So then, who's our next performer then? Okay, let me give you a hint. This festival is celebrated by the people of southern region of India. What do you think I am, bro? It's quite impossible to locate one out of 100. So you need to be more specific. Okay, let me give you another. It is related to a demon king. Let me guess, are you somewhat talking about Demon King Mahabalipuram? Oh, you got me. Aha, which means you are talking about Festival of Onam, don't you? Yes, you know why this festival is celebrated? Yes, of course. It is celebrated to honor the homecoming of the Demon King Mahabalipuram and also a time when the harvesting of the paddy takes place. Yes, you are absolutely right. But why all of this sudden are we talking about the Festival of Onam? Because our next performers are going to show us something more on Onam. So you mean that they are going to perform Chavithakalu, a dance which is performed on Onam? Yes. So let us invite the performers of 5th day who are going to perform on Pori Parana with a big grand applause. செல்லாதடி தம்ராண்டு கையில் நின்றானு பெண்ணே பொன்னாட வாங்கான் வையாதடி செல்லாதடி கையில் பெண்ணே கொண்டாடவான
वाह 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 वाह, क्या परफॉर्मेंस था। यह देखकर तो एक शायरी याद आ गई। तो अर्ज किया है, इरशाद इरशाद। पलकों को झुकाकर सलाम करते हैं, पलकों को झुकाकर सलाम करते हैं, इस दिल की दुआ आप सभी के नाम करते हैं। मंजूर हो तो मीठी मीठी तालियां हो जाए, मंजूर हो तो मीठी मीठी तालियां हो जाए, क्योंकि ये आज की शाम हम आपके नाम करते हैं। तो चलिए मिलकर परफॉर्मेंस को आगे बढ़ाते हैं। एक दो तीन चार, गणपति नो जय जयकार, पाँच छ सात आठ, गणपति हमारे साथ, गणपति बाप्पा मोरिया, गणपति बाप्पा मोरिया। अरे नंदिनी, तू आटलू बधु गणपति बाप्पा नु जप केम करू छू? अरे धरा, तने आटलू पर नथी खबर, हवे गणेश चतुर्थी आवी रही छे। हूँ केम नहीं भूली शकू के हवे अपना बाप्पा आवी रहा छे। तो क्यों ना इस बात पर कुछ धमाकेदार हो जाए। हो जाए। तुझी कीर्ति लिखनियात अपूरी पर तेरे शाही, तुझिया से सर का गणपति बाप्पा इस जगत दूसरा कौनिच नहीं। नहीं हम बड़ा। अर्थात? अर्थात तेरी शोहरत लिखने के लिए शाही भी काफी नहीं है, गणपति बाप्पा आप जैसा इस जगत में दूसरा कोई नहीं है। वाह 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 वाह, यह सुनकर तो एक शायरी याद आ गई। किसी भी शुभ कार्य में लिया जाता है उनका पहला नाम, किसी भी शुभ कार्य में लिया जाता है उनका पहला नाम, तभी तो विघ्नहर्ता है उनका नाम। तो चलो दोस्तों मिलकर स्वागत करते हैं स्टैंडर्ड 9B के स्टूडेंट्स का जोरदार तालियों से। रिद्धि सिद्धि वृद्धि होती हाँ तेरे ही आने से, और सुंदर ये सृष्टि होती हाँ तेरे ही आने से। Deep.
शर्मा प्रेमाना कामना पूर्ति जय देव जय देव जय देव क्या धमाकेदार परफॉर्मेंस था ना इन गणेश भक्तों का, इनके लिए तो तालियां बजनी ही चाहिए। पसंद आया परफॉर्मेंस? हाँ हाँ जरूर आया होगा। तो बोलो एक बार, गणपति बाप्पा मोरया, गणपति बाप्पा मोरया। तो चलिए अब गणेश विसर्जन मनाते हैं और उसकी शुरुआत एक श्लोक से करते हैं। विघ्नेश्वराय वरदाय सूर्य प्रियाय लंबोदराय सकलाय जगद्रिताय नागाननाय श्रुतियज्ञ विभूषिताय गौरीतनयाय गणनाथ नमो नमस्ते। गणपति बाप्पा मोरया, पुढच्या वर्षी लवकरया। गणपति बाप्पा मोरया, अगले बरस तो जल्दी या। तो अब हमने गणेश जी का आगमन मना लिया, गणेश चतुर्थी भी मना ली, पर अब हमें गणपति बाप्पा को अलविदा भी कहना पड़ेगा। इसीलिए तो मुझे गणेश विसर्जन मनाते वक्त बहुत दुख महसूस होता है। इतने दिन बाबा की सेवा की और अब वो हमें अलविदा के जा रहे हैं, ऐसा थोड़ी ना होता है। अरे इसीलिए तो मराठी में कहते हैं, निरोप दे तो आता देवा आज्ञा अस्वी, चुकले आमचे काही देवा क्षमा अस्वी। अर्थात अब अलविदा तो कहना पड़ेगा भगवान को, लेकिन हमसे कोई भूल चुक हुई हो तो माफ कर देना देवा। तुझको फिर से जलवा दिखाना ही होगा, अगले बरस आना है आना ही होगा। तो अब गणेश जी को अलविदा कहने के लिए, गणेश विसर्जन मनाने के लिए बुलाते हैं टेंसी के दबंगों को, अपना गाना लेकर देवा श्री गणेशा देवा श्री गणेशा। तो बोलो गणपति बाप्पा मोरया। लौट के तुझको आना है, सुन ले कहता दीवाना है, जब तेरा दर्शन पाएंगे चैन तब हमको पाना है। मोरया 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 मोरया।
जोरदार तालियां फिर से हो जाए इन बच्चों के लिए। चरोतरना स्वाद रसियाओ माटे विसराती वानगीओना रसथाळ एटले छटકારો। આ રસથાળનો અચૂક આપ સ્વાદ માણશો। सर्व मंगल मंगल्ये शिवे सर्वाद सार्धिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते नारायणी नमोस्तुते। आ मंत्र परथी मने खबर पड़ी गई छे के हवे तारो प्रिय तेवार नवरात्रि आवी रही छे। हा हा एकदम साची वात सखी, પરંતુ તને ખબર છે આપણે નવરાત્રી શા માટે ઉજવીએ છીએ, તેનું મહત્વ શું છે? હા, દુર્ગા નવ દિવસ અને નવ રાત ચાલેલા યુદ્ધમાં દુષ્ટ રાક્ષસને મારવા માટે જાણીતી હતી। આ તહેવાર નવ દિવસ ચાલે છે, દરેક દિવસને અલગ અલગ રંગ દ્વારા દર્શાવવામાં આવે છે। હા હા, અને તેથી તો આ તહેવાર નવ દિવસ અને નવ રાત સુધી પણ ચાલે છે। તો અર્જ ક્યા હૈ? ઇરશાદ ઇરશાદ, એક તેરે હી ભરોસે હમારા યે સફર હૈ જારી, એક તેરે હી ભરોસે હમારા યે સફર હૈ જારી, મંઝિલ તક પહોંચા દેના માં અબ આપકી હૈ જિમ્મેદારી। તો ચલો બુલાતે હૈ સ્ટાન્ડર્ડ 9th 4th B કે બચ્ચો કો। ગરબાની રમઝટ લઈને આવી રહ્યા मोर बनी तन घट करे मन, मोर बनी तन घट करे, मोर बनी तन घट करे मन, मोर बनी तन घट करे। ओ रंग रसिया क्या रमिया ब्या रास जो, ओ रंग रसिया क्या रमिया ब्या रास जो। चुवाने जावा मैया रानी को कोड़ जामना, अमे मैया रानी को कोड़ जामना। हन घर रे घर रे मेघ कटा गगन गगन घर जाट करे, घुमरी घुमरी घर जाट भरे जिगी जिगे। I'm a man.
wow, what a shubharam of Navratri it was. It was really a very enthusiastic performance. Yes, but my heart is still not contented. I want to goddess Amba more. I also know that Navratri is a festival of 9 days, but I don't know more about Navratri. Can you please tell me? Okay, let me tell you. Rakshas Mahisasur was a very bad demon. He used to do antisocial works like killing people, throwing bones in the sacred fire and teasing Dev in the swarg. Then after, Maa Durga took birth and killed demon Mahisasur. She was given a different weapon and add-on sword. Yes. That's why we celebrate Navratri for 9 days. Yes. So now, hello! Let's go to play Garba! So, let us welcome 12 Science Dance Group to bring Earthquake on the stage with their energetic performance with the song Ran Chode Rangila, Rangila, Ran Chode Rangila. ओके भैया, हम बोले हाय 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 या, निकल जा लेने तू तारी ने
After this performance, I'm still vibing. Yeah, me too. Kavya, why are you eating rasgulla right now? Arre, rasgulla is my favorite sweet, which is famous sweet of Kolkata. Then Kolkata is also known for Durga Puja. Yes, you are right. Do you know anything about Durga Puja? I know. So, can you please tell me and my audience about Durga Puja? Okay, I'll express it through few lines. Sure, why not? माँ का सजा है कितना निराला दरबार, माँ सुनती है सब भक्तों की पुकार, पूरे कर दो हमारे अरमान, इतने दूर से आए हम माँ तेरे द्वार। If I'm not wrong, then Durga Puja celebrates the victory of goddess Durga over the demon king Mahisasur. Yes, and it is going to be celebrated in our next performance. The magical beats are surely going to be imprinted on your mind. So let's welcome the students of 11-12 Commerce with the action dance on Durga Puja. So jankar rahiye, satark rahiye aur dekhte rahiye stage ko. अपने आक्रोश और अहंकार में महिषासुर ने पृथ्वी को दबा करना शुरू कर दिया। Bye.
अच्छाई की जीत होती है। विजयदशमी को कौन सा दिन होता है? हाँ, मुझे तो बहुत अच्छे से पता है, इसी दिन को दशहरा होता है ना? हाँ, तूने सही पहचाना। क्या तुझे दशहरा के बारे में कुछ पता है? हाँ, पता तो है पर इतना खास नहीं, थोड़ा ही पता है। तुझे जितना पता हो उतना तो बोल। ठीक है, तो सुनो। दशहरा के दिन भगवान राम ने रावण पर जीत प्राप्त की थी और ये दिन नवरात्रि के आखिरी दिन को मनाया जाता है। हाँ, तूने जो बोला वो सही है। यह सुनकर तो मुझे भी बोलने का मन हो गया। तो बोलो ना, क्यों नहीं। तो सुन, दशहरा के दिन भगवान राम ने रावण पर जीत तो प्राप्त की थी, लेकिन इस दिन महिषासुर पर देवी दुर्गा की भी जीत हुई थी। रावण आधा अच्छा था पर आधा बुरा भी था, क्योंकि उसने सीता माता का अपहरण जो किया था। इस दिन लोग रामायण और रामलीला भी देखते हैं। ओह, ये तो मुझे पता ही नहीं था, और ये सब सुन के तो मुझे दशहरा मनाने का मन हो गया। तो इसी बात पे बुलाते हैं 4th D के विद्यार्थियों को दशहरा का उत्सव मनाने। अपना गीत लेके दशानन रावण हूँ मैं। सो वेलकम देम विद अ बंच ऑफ क्लैप्स। बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं, रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ। बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं, रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ। बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं, रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ। दुनिया की नजरों में अभिमान, लेकिन ब्रह्मांड का सबसे बड़ा ज्ञान, जिसके नाम का समस्त लंका का तक, जो अब महादेव का सबसे बड़ा भाव। रावण ने पहाड़ उठाया, महादेव ने पैरों से पहाड़ का भार बढ़ाया। इस बार रावण ने शिव सूत्र भगाया। शिव स्तोत्रम से श्री रावण को शिव भक्त की पहचान, प्रसन्न होकर महादेव ने दिया रावण को चंद्रहास का प्रकार। चंद्रहास मिलने पर बड़ा रावण का मन, और जैसे समय आगे बढ़ने लगा वो निकल पड़ा करने मां सीता का पर। जब रावण ने पार की अहंकार की हर हद
तब मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम ने किया रावण का वध। CES સ્થાપિત અનોખી અદ્વિતીય પરંપરા એટલે ચટકારો. દરેક જીભના ગમતા સ્વાદને સંતોષી શકે એવો માત્ર ચટકારો. 450 જેટલી વાનગીઓ અત્રે આપની માટે પીરસાઈ રહી છે, તો આપ સૌ એનો અચૂક સ્વાદ માણશો. આ ઉપરાંત અત્રે અમારા આમંત્રણને માન આપી પધારેલ સૌ મહેમાનગણ તથા વાલીગણને નમ્ર વિનંતી કે આપ આપનો અમૂલ્ય અભિપ્રાય અમને અચૂક આપશો. Incredible, incredible performance it was. I hope you have been all enjoying our performances. And it is true that time and tide waits for none. And it is also true that time flies by when you are having fun, because nothing lasts forever. And just like that, our wonderful program has also come to an end. But my friend, I don't know why my heart is still filled with the colorful and shimmering lights of diyas, rangolis and aroma of sweets. Oh buddy, don't get so carried away. As you can see, our performances are very good, and now Diwali is going to come. Means you are talking about the festival through representing the triumph or good over evil or light over darkness. Diwali, it was when Lord Rama returned to his kingdom after staying in exile for 14 years is celebrated as Diwali. दीपक की रोशनी, पटाखों की आवाज, सूरज के किरणें, खुशियों के बोछार, चंदन की खुशबू, अपनों का प्यार, रंगों से भरा है दिवाली का त्योहार. So let's celebrate this festival with the students of standard 10th B who are going to illuminate our hearts with their wonderful performance. Put your hands together. केसर तिलक लगाओ जश्न दिवाली मनाओ, जश्न दिवाली मनाओ. सबसे प्यारा आया खुशियों वाला त्योहार. बधाई हो बधाई.
दिस वॉज द लास्ट परफॉर्मेंस. नाउ आप सबको जिन बच्चों ने एंटरटेन किया विविध भाषाओं के द्वारा, इन सभी बच्चों को मैं स्टेज पर बुलाना चाहूंगा. यहां आके बोलना ये बच्चों का खेल नहीं, आप सब जानते हैं. पर इन बच्चों ने जो आपके समक्ष विविध भाषाओं में जो एंकरिंग किया और आप सबको एंटरटेन किया, मैं सभी टीचर्स को भी यहां बुलाना चाहूंगा. इन बच्चों के लिए दो शब्द अपने अंदाज में अर्ज करना चाहूंगा. चांद सूरज सितारे तब तक मेरे हाथ में है जब तक तेरे हाथ मेरे हाथ में है. चांद सूरज सितारे तब तक मेरे हाथ में है जब तक तेरे हाथ मेरे हाथ में है. डालियों से टूट कर बिखर जाए वो पत्ते नहीं है हम, डालियों से टूट कर बिखर जाए वो पत्ते नहीं है हम. जरा हवाओं से जाके कह दो अपनी औकात में रहे. इन सभी बच्चों के लिए एक बार फिर से जोरदार तालियां हो जाए जिन्होंने आपको एंटरटेन किया है. थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स. नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट कविता मैम फॉर वर्ड ऑफ थैंक्स. People gather here on this beautiful occasion. On behalf of Charotar English Medium School, I gratulate for gracing us with your presence as the chief guest for this event. I would also like to express our heartfelt thanks for spending valuable time. I show my gratitude to our respected principal sir, Mr. Karthik sir, for giving us a great opportunity and encouraging us. And also I would like to thank our senior supervisor, coordinators, teachers and the staff member. I appreciate our little champ, obviously our student. Without them we cannot celebrate our wonderful event. And I show my gratitude to IT management and for smart education and technique for giving us. I also thanks our parents, PUN, volunteers, cleaning staff for giving us a hygiene environment. Last but not the least, a heartfelt thank you to each of you for making this annual day celebration so special for all of us. And once again, thank you so much for coming here. Have a great evening. Thank you. Charotar Education Society आयोजित चटकारों 2024 ना द्वितीय चरण અહીંયા પૂર્ણ જાહેર કરીએ છીએ સાંસ્કૃતિક કાર્યક્રમ. પણ આપની જઠાગ્રીને સ્નાન કરવા માટે અહીંયા વિવિધ વાનગીઓ છે જ, તો આપ સૌ આ વાનગીઓનો સ્વાદ અચૂક માણશો. આ ઉપરાંત આપના અભિપ્રાય પણ અમને અચૂક આપશો. થેન્ક યુ